ये पूरा देखिए कितना अच्छा हो गया, पूरा इसका गुण या था वो पूरा मिल गया। अब इसमें डालेंगे थोड़ा हम काला नमक, क्योंकि खट्टा चीज़ है इसमें थोड़ा नमक लगेगा। और इसमें डालेंगे लाल चिली पाउडर, कलर करने के लिए इसको डालेंगे। देखिए पूरा बनकर तैयार हो गया। देखिए कितना मस्त बन गया। अब इसको हम उतार लेते हैं।